साउंड जब चलाते हैं तो ऐसे फटी फटी सी आवाज़ आती। इसके नीचे जो पॉइंट है खाली दिया हुआ उसके साथ ग्राउंड कर दें, या फिर ये जो दो, ये देखें अभी आवाज़ इसकी बिल्कुल क्लियर आ रही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ख़त्म नबूवत ज़िंदाबाद। AH मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेक्नो स्पार्क 7T मोबाइल में एक मसला आ रहा है, कॉमन मसला है। तो ये देखें, यहाँ पे इसका मॉडल आ रहा होगा KF6P है, और इसमें मसला ये आता है कि साउंड नहीं काम कर रहा। यहाँ पे जो साउंड जब चलाते हैं तो ऐसे फटी फटी सी आवाज़ आती, और जैसे ही हम बंद करते हैं तो 1-2 सेकंड के लिए ना ऐसे चूं करके ना तो इसकी आवाज़ रुकी रहती। ये अभी आपको सही क्लियर नज़र आवाज़ आएगी। ठीक है दोस्तों, ये मसला, इसमें मैंने बहुत सारी रिसर्च की है, उसके बाद समझ आया है कि इसके पैनल में ये मसला आता है। वैसे तो यहाँ से अगर आप बाईपास करेंगे, ये जो रेजिस्टेंस लगी हुई है, ये साउंड आईसी के नीचे जो ये 2 नंबर वाली ये रेजिस्टेंस है ना, ये राइट साइड वाली जो काली रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये इसका जो नीचे वाला सिरा है, इसको इसके नीचे जो पॉइंट है खाली दिया हुआ उसके साथ ग्राउंड कर दें, या फिर ये जो 2 पॉइंट खाली दिए हुए हैं इन दोनों को शॉर्ट कर दें, तो भी ये मसला कुछ हद तक ठीक हो जाता है। लेकिन उसमें एक मसला और आ जाता है कि वॉल्यूम स्लो हो जाता है, इसका वॉल्यूम बहुत कम हो जाता है। तो उस मसले से हमें बचने के लिए हमें यहाँ से इसका पैनल बदलना पड़ेगा। अब इस मोबाइल में ना माइक का भी मसला था, मैंने यहाँ माइक के भी ये जंपर किए, और स्पीकर का मसला है, माइक जंपर करने के बाद भी स्पीकर की आवाज़ फटी हुई आ रही है। तो इसका चार्जिंग का जो बोर्ड है वो भी ओरिजिनल है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको एक दफ़ा लाइव डेमो करके भी दिखा देता हूँ। ये एक मेरे पास नया पैनल है, इसको लगाते हैं इस पे। ये देखें, मैंने यहाँ पे एक अदद नया पैनल लगा दिया है। तो ये देखें, अभी मैं आपको इसका साउंड चेक करवाता हूँ, बल्कि अभी भी इसका साउंड नहीं आएगा क्योंकि इसका ये बोर्ड नहीं लगा हुआ साथ। फिर भी मैं आप दोस्तों को एक दफ़ा चेक करवा देता हूँ, और फिर आपको सब बोर्ड भी लगा के दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हैं, फटी फटी सी आवाज़ आ रही है। ठीक है, अब क्या करते हैं, अब हम इस सब बोर्ड को इसके साथ लगा के फिर मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, अभी आवाज़ इसकी बिल्कुल क्लियर आ रही है। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ का तो अंदाज़ा हो गया होगा कि
इस सब बोर्ड के साथ भी कुछ ना कुछ इस स्पीकर का वास्ता है। तो अब मेरे पास अभी बोर्नियो नहीं है, नहीं तो मैं आपको इसकी डिटेल चेक करवाता कि ये मसला क्यों आता है। लेकिन मैं आप दोस्तों को ये चीज़ ज़रूर बता दूं कि यहाँ से ना ये देखें, ये जब कुछ मैकेनिक हजरात इसको खोलते हैं तो यहाँ से ये खिंचाव पड़ता है इस तरीके से। मेरे पास एक पहले हॉट 9 का भी ये मसला आया था, लेकिन उसमें ये स्पीकर का नहीं था, चार्जिंग नहीं करता था और माइक काम नहीं करता था। तो जब मैंने पैनल निकाल के देखा तो ये स्ट्रिप कटी हुई थी। तो उसने बताया था कि एक भाई को दिया था फ़ोन किसी मसले में ठीक करने के लिए, तो उसके बाद ये चार्जिंग और माइक नहीं चल रहा। खैर वो और बात है, उसको छोड़ दें। अब मेरा जहाँ तक नॉलेज है कि मैं अगर इस पैनल को निकालूंगा तो इसके भी नीचे ऐसा ही कुछ हुआ होगा। मैं फिर भी आप दोस्तों के सामने एक दफ़ा इसको निकाल के दिखा देता हूँ। अच्छा, अभी ये जो मैं पैनल उतार रहा हूँ ये ओरिजिनल पैनल है, ये अभी तक चेंज नहीं हुआ। तो अगर तो आप सारे पॉइंट जंपर कर सकते हैं तो जंपर करके भी आप अपना ये मसला हल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पैनल अवेलेबल है तो ये सबसे आसान हल है, आप पैनल तब्दील कर लें। तो अभी दोस्तों ये मुझे जंपर शंपर इसके सारे उतारने पड़ने हैं, क्योंकि इसके बगैर ये नहीं निकलेगा। अच्छा, एक बात आप दोस्तों को और बताता चलूँ कि YouTube पे ये कहा जा रहा है कि जब ये मोबाइल आप पैनल चेंज करते हैं तो उसके बाद ये मसला आता है। हालांकि मेरे पास तो इसका ऑपोजिट रिज़ल्ट निकल रहा है। मैं पैनल चेंज कर रहा हूँ तो ये मसला हल हो रहा है। हाँ, चार्जिंग बोर्ड से हो सकता है ये मसला आता हो, क्योंकि मैंने चार्जिंग बोर्ड रिप्लेस नहीं किया और ना ही इसका पहले से चार्जिंग बोर्ड रिप्लेस हुआ है। जी, तो ये देखें, अभी इसका ये जेन्युइन पैनल है जो कंपनी लगाती है, और जिस चीज़ का मुझे शक था दोस्तों वो देखें वही चीज़ इसमें निकली है। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये टूट गया हुआ होगा ये वाला, इसी वजह से ना तो ये चार्जिंग कर रहा है, ना माइक चला रहा है, ना ही इसके कोई साउंड में कोई तब्दीली नज़र आ रही है। तो ये देखें यहाँ पे इसकी स्ट्रिप कटी हुई है, तो इसी वजह से ये सारे मसले फेस करने पड़ रहे थे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड तो मकसद था आपको मसला समझाना, तो समझ आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए से ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए AH मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।